ये जो मशीन आप देख रहे हो ना, इसे कहते हैं लॉन्ग रीच बूम एक्सकवेटर। इसकी बाहु इतनी लंबी होती है कि जहां नॉर्मल एक्सकवेटर नहीं पहुंच पाता, ये आराम से काम कर लेता है। इसका बूम और स्टिक दोनों ही एक्स्ट्रा लॉन्ग होते हैं, जिससे ये 15 से 20 मीटर तक दिख कर सकता है। मतलब लगभग एक पूरी क्रिकेट पिच जितनी दूरी तक। और इसका बकेट हल्का होता है लेकिन सुपर स्ट्रांग, ताकि मशीन बैलेंस में रहे। ड्राइवर एक कैबिन में बैठकर सिर्फ लेवर्स से इस मशीन को कंट्रोल करता है और बिना आगे बढ़े ही दूर तक खुदाई हो जाती है। अगर आपको ऐसे ही अमेजिंग मशीन्स के बारे में और जानना है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।